अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल हैं आप सबके? ठीक ठाक हो गए? ये जी आज हम MI पॉकेट स्पीकर 2 का रिव्यू करने वाले हैं। कुछ मैंने पहले ही खोल दिया क्योंकि काफ़ी से खोलना उसको ज़रा मुश्किल होता है। इसकी कुछ स्पेसिफिकेशन पीछे लिखी हुई हैं। 5 वाट और 1 एम्पेयर पर चार्जिंग होता है। ठीक है जी, इसे खोल लेते हैं। जी बस इसमें पेपर वर्क होता है और इसमें वो नहीं होती। पहले हम ये निकाल लेते हैं, फिर ये ऑन होगा। और इसमें कोई केबल वगैरह नहीं होती जी, स्टैंडर्ड सी इसकी वो है। क्लिप उतार देते हैं जी। ऑन करने के लिए इसे ज़रा ऊपर ये स्लाइडर है, इसे दबा के बैठने पड़ता 5 सेकंड और ये ब्लू LED ऑन हो गई है पेयरिंग के लिए। देखने में तो खूबसूरत है जी। और अब इसे पेयर कर लेते हैं, साउंड क्वालिटी देख लेते हैं।